जो भी अंधारी तो मसला है एक काशिफ की वजह तो थे, काशिफ सा को लेट कीता है और साना रस्ते तो ते मसला बन गया। और देखो इतनी आंधी आ गई। काशिफ कह रहा था कि बहुत ज्यादा धूप है, बाद में जाएंगे। तो अब ये देखे नतीजा, ये काशिफ बैठा हुआ नजारे दिखा। अब मैं क्या कह सकता हूँ जी। उस वक्त जब निकल रहे थे तो इतनी धूप थी, लेकिन अल्लाह की करनी ये थी कि यहाँ आए तो ये देखें मौसम कैसा हो गया, आंधी आ गई। और हम इस वक्त खड़े हुए भी जंगल में। ये जंगल है सारा। हल्की हल्की बारिश भी शुरू हो चुकी है और हम खड़े हैं इस वक्त, इंतज़ार कर रहे हैं कि आंधी ख़त्म हो जाए तो हम जाएं, जाके व्लॉग बनाएं। लेकिन मुश्किल लगता है, देखते हैं क्या बनेगा। रफिया जी उम्मीद है व्लॉग बन जाएगा इंशाल्लाह, अल्लाह पाक को मंजूर हो सी तो इंशाल्लाह। काशिफ आप क्या कहते हो? जी उम्मीद पर दुनिया कायम है। उम्मीद तो करते हैं कि अभी मौसम भी बेहतर हो रहा है इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। जगह जेरी है मेरे को ठीक लगती पई है ते चाह भी थाई बनावनी है। मुझे भी बेहतर लग रही है ये जगह। अच्छा, इस पानी की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। ना करो, मैं जो है ठंडा पानी है। राफिया राफिया मस्ती ना करो, बाहर आ जाओ, मेरे कपड़े गीले हो रहे हैं। बहुत ज़्यादा की थी लेकिन ये कच्चे हैं, देखो ये कच्चे निकले। जो है ये कोशिश कितनी की थी। रफिया ने बहुत ही ज़बरदस्त काम किया है कि पहले लकड़ियों को छोटा छोटा कर लिया। यहाँ हवा बहुत ज़्यादा तेज़ है तो ये अब लकड़ियाँ ऊपर रखेंगी और शॉपर को आग लगा देंगी तो फिर जल्दी से आग जल जाएगी। अब यहाँ बनाएंगे हम चाय, क्योंकि चाय की बहुत ज़्यादा तलब है। और इस वक्त हम बैठे हैं दरिया के किनारे, उस सामने पुल है, तो ये भी एक पुल है हमारे ऊपर। यहाँ से ट्रेन गुजरती थी किसी दौर में, लेकिन अब बंद हो चुकी है। आग जल चुकी है भाई, रफिया ने आग जला ली है। तुम पानी दो रफिया, ये लकड़ियाँ सारी 3.5 मोटियाँ लकड़ियाँ ना दो तेरा लिठी कहीं भा लगी। बहुत है ना।
चलें भाई, दूध डालें फटाफट, क्योंकि बारिश ने बहुत ज़्यादा मसला बना दिया है। बारिश